प्रेमा जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए प्रेमा जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। जीवन की बागियों हरी रहे, जीवन में खुशियों भरी रहे। जीवन की बागियों हरी रहे, जीवन में खुशियों भरी रहे। यह जोड़ी यूं ही बनी रहे, यह जोड़ी यूं ही बने रहे। 100 सालों तक यूं ही सजे रहे, 100 सालों तक यूं ही सजी रहे।